नमस्कार दोस्तों, मैं आज पूनम गुप्ता फिर से आपके सामने हाजिर हूँ सुभाष होम्योपैथिक स्टोर से। और जिस मेडिसिन के बारे में मैं आज आप सबको बताने जा रही हूँ, उस मेडिसिन को बताने से पहले आप मुझे सब्सक्राइब करना, बेल आइकन बटन दबाना और लाइक करना ना भूलिए और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। तो इस तरह मैं इस वीडियो में अब आगे बढ़ती हूँ। इस बदलते मौसम में आजकल खांसी, जुखाम, गला खराब ये एक आम समस्या है। ये समस्या तो आम होती है, पर ये तकलीफ़ बहुत देती है। तो इसी तकलीफ़ से बचने के लिए मैं आपको आज एक ऐसी मेडिसिन का नाम बताने जा रही हूँ जो खांसी का रामबाण इलाज है। पर मेडिसिन का नाम बताने से पहले आपको ये भी जानना होगा कि हम ये जिस कफ सिरप का नाम बताने जा रही हूँ वो क्यों इस्तेमाल करना चाहिए, क्या है इस कफ सिरप में जो आप इसका इस्तेमाल करें। तो मैं ये आपको बताने जा रही हूँ, उससे पहले आप ये जानिए कि मार्केट में जो मोस्टली कफ सिरप होते हैं उनमें कोडाइन नामक एक नशीला पदार्थ मिला होता है। ये जो नशीला पदार्थ होता है ये बड़े हों, बुज़ुर्ग हों, बच्चे हों, गर्भवती महिलाएं हों, उन सब के लिए ही हानिकारक होता है। मेनली तो जो बच्चे होते हैं उनको इसकी लत पड़ जाती है। अगर आप इसे लंबे टाइम तक इस्तेमाल करते हैं तो इस कफ सिरप की आपको लत पड़ जाती है। तो ये जो हमारे कफ सिरप हैं, आपको इस तरीके से जो नशीले पदार्थ मिलाए हुए कफ सिरप होते हैं उनसे बचाते हैं। इन कफ सिरप से मोस्टली जो बच्चा होता है वो नींद में रहता है, उसे नींद आती रहती है और जो उसकी मानसिक गतिविधि है उसका भी उस पर गहरा असर पड़ता है। और ये बुज़ुर्ग हो गए, बच्चे हो गए, महिलाएं हो गई, उनकी सेहत का प्रभाव डालती हैं। तो इसलिए मैं चाहूँगी कि आप इस तरह के कफ सिरप से बचिए और अपनी सेहत का ध्यान रखिए। जिस कफ सिरप का मैं नाम बताने जा रही हूँ उसमें कोई भी इस तरह के नशीले पदार्थों का इस्तेमाल नहीं किया जाता और इस तरह के कफ सिरप को इस्तेमाल करने से आप जो ये एंटीबायोटिक होती है उसके इस्तेमाल से बचेंगे। और जब आप इनके इस्तेमाल से बचेंगे तो जो उनके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जो उनके वजह से और प्रॉब्लम्स होती हैं, उनसे आप बच पाएंगे। आज के रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लोगों को इन्हीं तरह के कफ सिरप की आदत पड़ जाती है। तो इन्हीं कफ सिरप की लत छुड़वाने के लिए मैं आपको एक ऐसा कफ सिरप बताने जा रही हूँ जो आपके जीवन को और सुखमय बना देगा। आपको ये जो जब खांसी जुखाम हो जाता है या गला ख़राब हो जाता है तो कई बार बुज़ुर्गों को सांस लेने में भी दिक्कत होती है। तो इस तरह की दिक्कतों से ये कफ सिरप आपको बचाएगा। तो एंटीबायोटिक छोड़िए आज ही और स्ट्रोबल कफ सिरप अपनाइए जो SBL कंपनी का है। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं, बहुत अच्छा ये कफ सिरप है और एकदम आपके लिए सुरक्षित है और प्रभावी है और हर एज ग्रुप के लिए ये कफ सिरप बनाया गया है। इसे बड़े हों, बुज़ुर्ग हों, बच्चे हों, इन्हें सब इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई भी किसी भी तरह का कोई नशीला पदार्थ नहीं यूज़ होता। वैसे तो होम्योपैथिक में बहुत सारे कफ सिरप हैं, पर आज मैं मेनली बस आपसे इसी कफ सिरप की बात कर रही हूँ। क्योंकि ये ड्राई कफ हो, वेट कफ हो, गला ख़राब हो या फिर श्वास लेने में कोई तकलीफ़ हो, उन सब में यह आपकी सहायता करेगा, आपको ठीक होने में आपकी मदद करेगा। इस कफ सिरप को इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। मैं आपको इस कफ सिरप की डोजेज़ बता देती हूँ। जो एडल्ट्स हैं उनको ये कफ सिरप
एक बड़ा चम्मच दिन में 3 से 5 बार इस्तेमाल करना है। जल्दी रिजल्ट के लिए आप इसे गुनगुने पानी के साथ इस्तेमाल कीजिए ताकि आपकी सेहत जल्दी ठीक हो पाए। और इसी तरीके से बच्चों के लिए भी इसकी डोज ईजी है। एक छोटा चम्मच बच्चों को 3 से 5 बार आपको दे सकते हैं आप, और उन्हें भी इसी तरीके से आप गुनगुने पानी में दीजिए। और इस कफ सिरप के जितने भी फ़ायदे हैं उन सब का आप लाभ उठाइए। और आज ही ये कफ सिरप आप अपनी किसी पास के होम्योपैथिक स्टोर से ले सकते हैं, और चाहें तो आप हमारे होम्योपैथिक स्टोर में भी ले सकते हैं। ये मदनगिरी में है होम्योपैथिक स्टोर। मैं आपको इसका एड्रेस डिस्क्रिप्शन में सेंड कर दूंगी, आप उसमें से देख लीजिए। नाम और हमारे स्टोर का एड्रेस उसमें मैं मेंशन कर दूंगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। और आपको मैं आशा करती हूँ मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, और इससे वीडियो से आप अपनी सेहत को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपना ध्यान रख सकते हैं, इस बदलते मौसम के साइड इफ़ेक्ट से बच सकते हैं। क्योंकि ये मौसम तो सबको ही झेलना होता है, आप हो, मैं हूँ, कोई भी हो। क्योंकि ये कफ और कोल्ड की समस्या है तो एक आम बात है जो किसी को भी हो सकती है, पर ये हमें तकलीफ़ ज़रूर देती हैं। तो अगली वीडियो में मैं आऊँ, इसके लिए आप प्लीज़ मुझे लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिए। नमस्कार, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय। तो एंटीबायोटिक छोड़िए आज ही और स्ट्रोबल कफ सिरप अपनाइए जो SBL कंपनी का है। इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं, बहुत अच्छा ये कफ सिरप है और एकदम आपके लिए सुरक्षित है और प्रभावी है। और हर एज ग्रुप के लिए ये कफ सिरप बनाया गया है। इसे बड़े हों, बुज़ुर्ग हों, बच्चे हों, इन्हें सब इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई भी किसी भी तरह का कोई नशीला पदार्थ नहीं यूज़ होता। वैसे तो होम्योपैथिक में बहुत सारे कफ सिरप हैं, पर आज मैं मेनली बस आपसे इसी कफ सिरप की बात कर रही हूँ। क्योंकि ये ड्राई कफ हो, वेट कफ हो, गला खराब हो या फिर श्वास लेने में कोई तकलीफ़ हो, उन सब में यह आपकी सहायता करेगा, आपको ठीक होने में आपकी मदद करेगा। इस कफ सिरप को इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। मैं आपको इस कफ सिरप की डोजेस बता देती हूँ। जो एडल्ट्स हैं उनको ये कफ सिरप एक बड़ा चम्मच दिन में 3 से 5 बार इस्तेमाल करना है। जल्दी रिजल्ट के लिए आप इसे गुनगुने पानी के साथ इस्तेमाल कीजिए ताकि आपकी सेहत जल्दी ठीक हो पाए। और इसी तरीके से बच्चों के लिए भी इसकी डोज ईजी है। एक छोटा चम्मच बच्चों को 3 से 5 बार आपको दे सकते हैं आप, और उन्हें भी इसी तरीके से आप गुनगुने पानी में दीजिए। और इस कफ सिरप के जितने भी फ़ायदे हैं उन सब का आप लाभ उठाइए। और आज ही ये कफ सिरप आप अपनी किसी पास के होम्योपैथिक स्टोर से ले सकते हैं, और चाहें तो आप हमारे होम्योपैथिक स्टोर में भी ले सकते हैं। ये मदनगिरी में है होम्योपैथिक स्टोर। मैं आपको इसका एड्रेस डिस्क्रिप्शन में सेंड कर दूंगी, आप उसमें से देख लीजिए। नाम और हमारे स्टोर का एड्रेस उसमें मैं मेंशन कर दूंगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। और आपको मैं आशा करती हूँ मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, और इससे वीडियो से आप अपनी सेहत को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपना ध्यान रख सकते हैं, इस बदलते मौसम के साइड इफ़ेक्ट से बच सकते हैं। क्योंकि ये मौसम तो सबको ही झेलना होता है, आप हो, मैं हूँ, कोई भी हो। क्योंकि ये कफ और कोल्ड की समस्या है तो एक आम बात है जो किसी को भी हो सकती है, पर ये हमें तकलीफ़ ज़रूर देती हैं। तो अगली वीडियो में मैं आऊँ, इसके लिए आप प्लीज़ मुझे लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिए। नमस्कार, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।
तो एंटीबायोटिक छोड़िए आज ही और स्ट्रोबल कफ सिरप अपनाइए जो एसबीएल कंपनी का है। के बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, बहुत अच्छा ये कफ सिरप है और एकदम आपके लिए सुरक्षित है और प्रभावी है और हर एज ग्रुप के लिए ये कफ सिरप बनाया गया है। इसे बड़े हों, बुजुर्ग हों, बच्चे हों, इन्हें सब इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई भी किसी भी तरह का कोई नशीला पदार्थ नहीं यूज होता। वैसे तो होम्योपैथिक में बहुत सारे कफ सिरप हैं, पर आज मैं मेनली बस आपसे इसी कफ सिरप की बात कर रही हूँ। क्यों? क्योंकि ये ड्राई कफ हो, वेट कफ हो, गला खराब हो या फिर श्वास लेने में कोई तकलीफ हो, उन सब में ये आपकी सहायता करेगा, आपको ठीक होने में आपकी मदद करेगा। इस कफ सिरप को इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। मैं आपको इस कफ सिरप की डोजेस बता देती हूँ। जो एडल्ट्स हैं उनको ये कफ सिरप एक बड़ा चम्मच दिन में 3 से 5 बार इस्तेमाल करना है। जल्दी रिजल्ट के लिए आप इसे गुनगुने पानी के साथ इस्तेमाल कीजिए ताकि आपकी सेहत जल्दी ठीक हो पाए। और इसी तरीके से बच्चों के लिए भी इसकी डोज इजी है। एक छोटा चम्मच बच्चों को 3 से 5 बार आपको दे सकते हैं आप, और उन्हें भी इसी तरीके से आप गुनगुने पानी में दीजिए। और इस कफ सिरप के जितने भी फायदे हैं उन सब का आप लाभ उठाइए। और आज ही ये कफ सिरप आप अपनी किसी पास के होम्योपैथिक स्टोर से ले सकते हैं, और चाहे तो आप हमारे होम्योपैथिक स्टोर में भी ले सकते हैं। ये मदनगिरी में है होम्योपैथिक स्टोर। मैं आपको इसका एड्रेस डिस्क्रिप्शन में सेंड कर दूंगी, आप उसमें से देख लीजिए। नाम और हमारे स्टोर का एड्रेस उसमें मैं मेंशन कर दूंगी, आप वहां से ले सकते हैं। और आपको मैं आशा करती हूँ मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, और इससे वीडियो से आप अपनी सेहत को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपना ध्यान रख सकते हैं, इस बदलते मौसम के साइड इफेक्ट से बच सकते हैं। क्योंकि ये मौसम तो सबको ही झेलना होता है, आप हो, मैं हूँ, कोई भी हो। क्योंकि ये कफ और कोल्ड की समस्या है तो एक आम बात है जो किसी को भी हो सकती है, पर ये हमें तकलीफ जरूर देती है। तो अगली वीडियो में मैं आऊं, इसके लिए आप प्लीज मुझे लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिए। नमस्कार, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।